हेलो गाइस, देख सकते हैं मेरे पास एक आज इंडक्शन चूल्हा आया है जो इलेक्ट्रिक वाला होता है। इसमें फॉल्ट क्या है कि इसका पावर ऑन नहीं हो रहा है। आपको इसमें ख़राबी क्या है, चलिए देखिए। हम पावर इसको देते हैं। सबसे पहले सीरीज बोर्ड में देंगे, जो कि यहाँ पे सीरीज बोर्ड है। सीरीज बोर्ड चालू होने के बाद में आपको दिखाते हैं, ये ऑन का बटन है। पहले इसको प्रेस कीजिए। देखिए, प्रेस करने के बाद में भी इसमें कोई लाइट नहीं आ रहा है, ना इसका इंडिकेटर शो कर रहा है, देख सकते हैं। अब इसको हम खोल कर देखते हैं कि क्या हुआ है।